बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं हैदर पेट्स वर्ल्ड यूट्यूब चैनल। उम्मीद है आप और आपके पेट्स होंगे बिल्कुल खैरियत से और मज़े में। एक बार फिर से हाजिर हूँ जनाब लाहौर क्लिंटन पेट्स मार्केट के बाहर, जो संडे पेट्स मार्केट लगती है संडे की संडे, वहाँ की अपडेट के साथ। तो जनाब आज की अपडेट ये है कि गर्मी शदीद तरीन है। पेट्स की इन्फॉर्मेशन से पहले आपको बता दो कि गर्मी शदीद तरीन है और जो भी कैट्स वाले आए हुए हैं ना, किटन्स का बुरी हालत है आज। और किटन्स जो है ना बेचारे मुंह खोल के बैठे हुए हैं और कस्टमर जो है वो ना होने के बराबर है। ये सूरत हाल चल रही है और जितने भी सेलर हैं उनसे बातचीत जब होती है वो कहते हैं कि हमारा ऑनलाइन ही इस मौसम में जो है वो काम चल रहा है। यहाँ पे वॉक इन कस्टमर जो है ना वो बहुत कम है। तो चलिए अपडेट ले लेते हैं, आज देखते हैं आज कौन कौन सी वैरायटी मार्केट में हमें देखने को मिलती है और उसकी क्या रेट्स वगैरह क्या चल रहे हैं और यहाँ मार्केट में जो कस्टमर की आमदोरफ्त है वो उसका क्या हिसाब किताब है। आज की संडे मार्केट जो है इसमें कस्टमर की आमदोरफ्त कैसी रही है, तो ये सारी बातें मालूम करते हैं जनाब। विजिट शुरू करते हैं। दोस्तों जनाब एक भाई लेके आए हुए हैं, बड़ी खूबसूरत किस्म की कैट है जनाब, बड़ा ज़बरदस्त और यूनिक सा कलर है। आप चेक करें, बिल्कुल डार्क और वाइट ज़रा मिक्स सा कलर है। ये देखिए चेक करें, डबल शेड में है। ऊपर से इसको प्रेस करते हैं जनाब तो ये आ जाता है, जिस तरह मैजिक होती है ना चीज़, वो चीज़ है। ऊपर से डार्क ब्राउन आ जाता है, दोबारा वापस रिटर्न प्रेस करें तो ये नीचे से वाइट शेड भी दे रहा है। तो बहुत खूबसूरत है। भाई से मालूम कर लेते हैं क्या इसकी एज है और कौन सी ये म्यूटेशन है। अस्सलाम वालेकुम भाईजान। अस्सलाम, क्या हाल चाल है? अल्हम्दुलिल्लाह। क्या नाम है? मोहम्मद रिजवान। अच्छा भाईजान ये बताएं, मेल है फीमेल है? ये मेल है। मेल है। क्या एज हो गई है इसकी? तकरीबन 7 माह का है। 7 माह का है जी। खुराक में क्या दे रहे हैं इसको? खुराक में इसको वो कैट फूड देते हैं और चिकन बोनलेस। कैट फूड कौन सी कंपनी का? कंपनी का तो वो भाई को पता है। हाँ, बॉयल चिकन भी दे रहे हैं साथ, बोनलेस वगैरह, चिकन वगैरह। और वैक्सीनेशन वगैरह करवा ली है आपने? हाँ जी, वो खिलाई हुई। वैक्सीनेशन डन है जनाब। 7 माह का ये मेल कैट है और कलर बड़ा इंप्रेसिव है इसका। अगर फेस क्वालिटी को देखें तो फेस क्वालिटी भी ज़बरदस्त है, माशाल्लाह बेहतरीन है। नो डाउट के एक अच्छा ये मेल कैट बनेगा। और फर क्वालिटी भी जो है ना वो फर कटवाई हुई है इसकी गर्मी की वजह से? जी, फर कटवाई हुई, बाल कटवाई? हाँ, करवाएँ हैं इसके बाल कट भी। हाँ जी। ठीक है, डिमांड क्या कर रहे हैं इसकी? डिमांड इसकी 8,000 कर रहे हैं। 8,000 है। गुंजाइश हो जाएगी कोई? हाँ, वो कर लेंगे, कमी करेंगे ज़रूर। दूसरी कैट है जनाब भाई के पास। तो अच्छा इसका ये हिमालयन में मेल है फीमेल है आपके पास? ये भी मेल है। मेल है जी। अच्छा, दोनों मेल हैं। इसकी क्या एज है? ये सेम है, सेम एज है, दोनों भाई हैं। लेकिन इसका साइज़ और लेंथ बड़ा ज़बरदस्त, फर क्वालिटी उससे भी ज़्यादा आला है। ये हिमालयन होने की वजह से है? ये हमारी होने की वजह से इसकी खुराक भी अच्छी रखी हुई है। अच्छा, ये खुराक अच्छी खाता है। हाँ जी, मुकम्मल क्लियर है। अच्छा, ये वैक्सीनेशन कार्ड वगैरह है आपके पास? नहीं, वो नहीं है हमारे। वो नहीं है? वो नहीं, हमने मेरे सरकारी करवाएंगे। अच्छा, सेल परचेज का काम है या घर की कैट है ये? नहीं, ये घर की हैं। घर की है जी, अब शुरू किया सेल परचेज पे। शुरू से रखी हुई है, पाली हुई है। बिल्कुल ठीक है। तो इसकी क्या डिमांड कर रहे हैं? इसकी 10,000 कर रहा हूँ। 10,000 कर रहे हैं। इसमें गुंजाइश हो जाएगी? थोड़ी सी हो जाएगी। थोड़ी सी हो थोड़ी जाएगी, सी, ज़्यादा नहीं? ज़्यादा नहीं। ठीक है। नाम क्या बताया आपने? मोहम्मद रिजवान। मोहम्मद रिजवान भाई के पास ये जनाब 2 खूबसूरत सी कैट्स हैं। ये एक हिमालयन है और एक इनके पास जो है ना दूसरा खूबसूरत सा डबल शेड में एक मेल कैट है। ये दोनों की सेम है, 7 माह। वैक्सीनेशन इनके मुताबिक जो है वो डन है, फुली टेम है। बाकी आपको डॉग्स की आवाज़ें आ रही होंगी जिस वजह से ये थोड़ा सा महसूस करते हैं मार्केट में आके डर खौफ, लेकिन वैसे बिल्कुल जो है ना वो टेम है, घर में रहने वाले हैं, कोई एग्रेशन नहीं है इनमें। ठीक है, नंबर शेयर करें अपना। 03086967 रिपीट करें स्लो। 03086967 कार्गो करवा देंगे दूसरे शहर में? हाँ, करवा देंगे। कार्गो की सहूलत अवेलेबल है जनाब। और माशाल्लाह ये खूबसूरत से मेल कैट इनके पास अवेलेबल है। भाई जिन दोस्तों को पसंद आता है वो उनके साथ रहा। मिस बिस्मा जो है वो हमेशा की तरह मार्केट में आज भी मौजूद हैं और आज भी जनाब किटन्स लेके आई हैं मार्केट में। थोड़ा इनको शावर किया है इन्होंने तो गीले गीले लग रहे हैं, लेकिन इनसे मालूम कर लेते हैं कौन सी ये वैरायटी है और क्या इनकी ये डिमांड कर रही हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल चाल है? अल्लाह का शुक्र, आप सुनाएं। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। अच्छा आप बताइएगा आज कौन सी वैरायटी है, क्या हिसाब किताब है इनका? ये प्योर पर्शियन में है, पंच फेस में। ठीक है। ट्रिपल कोड बच्चे हैं, 45 डेज एज है इनकी। 2 फाउन कलर में और 2 वाइट में। लाइट ब्राउन फोन कलर है और उसके अलावा वाइट कलर में है। एजेस ये डबल शेड में ये है? डबल शेड में है, ये फाउन में है। पंच में है? हाँ जी, पंच है। ठीक है। प्योर डिवार्मिंग या वैक्सीनेशन तो नहीं है? नहीं, अभी कुछ भी नहीं हुआ। ठीक है। खुराक में क्या दे रही है? चिकन। बॉयल चिकन? जी, बॉयल लगा दिया हुआ है? जी जी, सेल्फ है। और खुराक पे तो नहीं लगाया ना, रेडीमेड? नहीं नहीं। ठीक है। तो डिमांड क्या है इनकी? इनकी 10। 10 के ईच किटन है? हाँ जी।
ठीक हो गया। और इसके अलावा और भी अवेलेबल हैं या फिलहाल यही है? हैं किटन डॉल फेस में भी हैं। ठीक है। आज मार्केट कैसी रही है, कस्टमर या नहीं है? मार्केट बस नॉर्मल ही है, स्लो है। स्लो है। ठीक है। कस्टमर पूछने वाला भी नहीं है या पूछने वाले हैं? पूछने वाले हैं मगर बस खरीदार ऐसे, नहीं है। हाँ जी ऐसे ही। ठीक है। तो इनमें कोई कमी बेशी हो जाएगी? नहीं, ये मैंने तकरीबन मुनासिब ही बताए हैं, बाकी ये है कि फाइनल 9 में मिल जाएगा। 9 में मिल जाएगा जी। इससे कम में नहीं, इससे कम में नहीं होगा। ठीक है। नंबर शेयर करें। 0343 042 6607। कार्गो हो जाएगा? जी कार्गो अवेलेबल। ये मैम के पास जनाब 3 किटन अवेलेबल हैं, 2 फ़ोन कलर में है, एक वाइट कलर में है। तो जिन दोस्तों को पसंद आते हैं वो इनके साथ रब्ता कर सकते हैं, कार्गो अवेलेबल है। जनाब अवैस भाई, मार्केट के जितने पुराने बंदे हैं वो अभी हाजिर हैं। मौसम ख़राब है लेकिन उसके बावजूद मार्केट में आते हैं, गर्मी के बावजूद माल लाते हैं। जनाब अस्सलाम वालेकुम अवैस भाई। वालेकुम सलाम। क्या हाल चाल है आपके? मैं ठीक, आप सुनाएं? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। बताएं इस किटन के बारे में। ये 2 मंथ्स इसकी एज है, डिवॉर्मिंग हुई है तो ट्रिपल कोट में है। ठीक हो गया। एज कितनी है? 2 मंथ। जी। यार आइज़ का कलर बड़ा प्यारा है इनका। हैज़ल। हैज़ल में, प्योर हैज़ल में है, पिंक जी रोज़ में है। जी। फेस कौन सा है? पंच है? सेमी? सेमी में है। सेमी में है। और कोट कौन सा है? ट्रिपल कोट है। खुराक भी क्या है? इसका 3 टाइम में खुराक है, 1 टाइम पे कैट फूड है। कैट फूड है। जी। डिमांड ये 10 के इसकी प्राइस है, आपके रेफरेंस कोई भी आएगा उसको 8,500 का मिल जाएगा। ज़बरदस्त हो गया माशाल्लाह जनाब। प्राइस भी अच्छी है और टेल क्वालिटी चेक करें माशाल्लाह, अच्छी फर क्वालिटी में अच्छा किटन बनेगा। अवैस भाई नंबर शेयर करें। 0325 945 0985। अवैस भाई के पास ये खूबसूरत सा किटन अवेलेबल है, तो जिन दोस्तों को पसंद आता है वो उनके साथ रब्ता कर सकते हैं। कार्गो अवेलेबल है। जनाब मार्केट में जब आप विजिट करते हैं तो हर तरह की वैरायटी आपको देखने को मिलती है। आज माशाल्लाह से कलर किटन्स भी मार्केट में आए हुए हैं, तो ये भाई लेके आते हैं होम ब्रीड। जब इनके पास अपने घर की ब्रीड आती है कैट्स की, तो ये मार्केट में सेल के लिए लेके आते हैं। तो माशाल्लाह आज इनके पास जनाब एक ये वाइट किटन है और एक इनके पास ये डार्क ब्राउन किटन है। माशाल्लाह दोनों ही अच्छे हैं, क्वालिटी वाइज भी अच्छे हैं, फ़र भी अच्छी है और ये देखें हेल्दी एक्टिव है और ब्लू आइज़ में है। चेक करें, 45 डेज़ इनकी एज है, अभी वैक्सीनेशन या डिवॉर्मिंग इनकी नहीं हुई। 10,000 पर किटन की डिमांड कर रहे हैं और फ्लफ़ी की जो है ना वो फूड इनको खिलाया जा रहा है। तो माशाल्लाह हेल्दी एक्टिव है, 10,000 की डिमांड है। नंबर है इनका जनाब 0309 45 13 648। ये इनका नंबर है, कॉन्टैक्ट नंबर है। कार्गो हो जाएगा। जिन दोस्तों को पसंद आते हैं वो इनके साथ रब्ता कर सकते हैं। व्यूअर्स यहाँ पे नज़र आ रहे हैं जनाब बड़े ही खूबसूरत से किटन्स हैं। तंग हो रहे हैं भाई के हाथों में, लगता है कुछ कभी ज़्यादा इन्होंने पकड़ा नहीं है। माशाल्लाह बड़ा ही खूबसूरत कलर है इनका और 2 हैं, मेल फीमेल है और तकरीबन 2 माह के करीब इनकी एज है। आइज़ वगैरह का कलर चेक कर लें, माशाल्लाह बड़ा ज़बरदस्त कलर है। और बाकी इनके वैसे कलर चेक करते हैं तो कलर पांडा कलर में इनको कह सकते हैं हम। और फीड खिला रहे हैं जनाब इनको रेडीमेड, साथ में चिकन वगैरह बॉयल करके, और डिमांड कर रहे हैं जनाब पर किटन 10,000 रुपये। तो ये मार्केट में लेके आए हुए भाई जनाब और माशाल्लाह से हेल्दी एक्टिव खूबसूरत से पीस हैं ये, छोटे छोटे नन्हे मुन्ने। बाकी ये गर्मी से घबराए हुए हैं। डॉल फेस में है, पंच फेस नहीं है, डॉल फेस है, पिंक नोज़ है और ज़बरदस्त क्वालिटी है माशाल्लाह। डबल कोट बनेंगे और अच्छी फर आएगी इनकी। तो मार्केट में जैसे ही आप आते हैं जनाब आपको हर तरह की वैरायटी जो है ना वो देखने को मिल जाती है। तो ये भाई नंबर शेयर नहीं करना चाह रहा है कुछ पर्सनल वजूहात की वजह से। ज़ाहिर है हर बंदे का अपना होता है कि नंबर शेयर करना चाहें या ना करना चाहें, वो उनकी अपनी चॉइस होती है, ज़बरदस्ती किसी के साथ नहीं है। तो जनाब मार्केट में जब आप आते हैं तो आपको हर तरह की वैरायटी जो है ना वो देखने को मिल जाती है।